अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप? आज सुबह सुबह उठ गए हैं और अब जाने लगे हैं काम पे। आज इंशाल्लाह उम्मीद पूरी है, जैसे कि धूप निकली हुई है, आप देख सकते हैं सूरज बहुत तेज़ है। और आज जो है ना हमने काम ख़त्म करना है जैसे भी हो। बादल भी बन रहे हैं इस साइड, इस वाली साइड पर मैंने देखा बादल बन रहे हैं। और टाइम तो लगता है, आपको पता है ना, अच्छी चीज़ बनने में टाइम लगता है। चीज़ भी बहुत अच्छी बन रही है। अब दरवाजे ना बंद हो, मैं अकेला ही हूँ। अब इसी पे जाना पड़ेगा मुझे आज। इसको जारी रखते हैं क्योंकि सामान ज़्यादा इसी पे आता है। तो अब निकलते हैं। ऐसे तो निकल आए हैं और जो रोड्स हैं वो बिल्कुल इस टाइम ड्राई हो चुकी हुई हैं। आगे का पता कोई नहीं आगे क्या हो, और अभी तक कोई बारिश वगैरह नहीं हुई। तो बाकी हम मज़ीद और देखते हैं, रास्ते में पानी तो नहीं खड़ा कर लिया और बाबा जी को बैठा लिया हमने साथ। और ये सारा सामान पड़ा हुआ है पीछे, आप देख सकते हैं। जैसे पूरी गाड़ी भरी पड़ी है पीछे से। और अभी हम जा रहे हैं अपने काम पे और वहाँ पे चल के इसको फिट करेंगे। और कम से कम एक तो चक्कर लगेगा और उसके बाद जो है ना, आज जो है ना, उम्मीद तो है आज ये तो कल तो लाजमी जो है ना काम ख़त्म हो जाएगा। और बारिश जैसे कि देख सकते हैं आप बन रही है फिर से यार। बस काम ख़त्म होने पे और बारिश जो है ना रुकने का नाम ही नहीं ले रही। काम से तो आए, अभी रास्ते में सामान और लिया और सामान लेके और अभी हम वापस आने लगे हैं घर की तरफ। और गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है और घर जाके कुछ खाते पीते हैं, कुछ ठंडा ठंडा, फिर उसके बाद जो है ना मिलते हैं आपसे। अभी गर्मी बहुत हो गई है और मैं घर के पास पहुंच गया हूँ। मैंने दोस्तों दूध लिया रास्ते में, साथ में रोटियां ली हैं और वो पीछे खाना पड़ा हुआ है साथ में। और मैंने और बाबा जी ने वहाँ भी रास्ते में खाना खा लिया था। और अब मैं क्या, चले आज घर वालों के लिए भी लेके चलते हैं खाना। और इस टाइम आप सिचुएशन देख सकते हैं और कितनी इस टाइम धूप है बाहर। सुबह का मौसम बहुत ही प्यारा था और अभी बहुत ज़्यादा धूप हो गई है। और पानी भी ख़त्म हो गया। पता नहीं यार आज बारिश ना ही हो, सुबह हमारा काम ख़त्म हो जाए। ये घोड़े चेक करें किधर खड़े हैं रोड के दरमियान में। भैंसों को भी गर्मी लगी हुई है फुल। और इस टाइम भैंसें भी छाँव में आ गई हैं, ये जैसा कि आप देख सकते हैं छाँव में खड़ी हैं भैंसें। दोस्तों अभी आप सोच रहे होंगे कि ये किधर जा रहे हैं। अभी हम जा रहे हैं घर वापस, क्योंकि मिस्त्री साहब आए हुए थे घर और कोई एक दो मसले मसाइल हुए हुए थे फिर से उनको ठीक करने के लिए। मसले मसाइल कुछ नहीं, पर छोटे छोटी एक दो काम थे वो करवाने के लिए। और वो चले गए हैं वापस, उनको ड्रॉप किया मैंने। और रास्ते में से बच्चों को लेना है हमने उनकी नानों के घर से, और उसके बाद फिर हमने जाना है अपने घर। और एक मिनट, ये नीचे बड़ा खड्डा है, ओए ये देखें ना इस टाइम हाल क्या होया होगा रोड का। रोड सारी ख़राब हो गई है, ये देखें पुराने ज़माने का स्टॉल भी लगा हुआ है। और मैं अभी जा रहा हूँ शहर के अंदर से वाली साइड से। अब जाते हैं सिटी वाली साइड से और सारा गुजरात जो है ना ख़राब हो जाएगा, उसको देखते जाते हैं। और इस टाइम मैं पहुंच गया हूँ यहाँ पे, हमारे शाहजहांगीर रोड है वहाँ वाली साइड पे मैं पहुंच गया हूँ। और यहाँ पे सारी रोड बन रही है जैसे कि आप देख सकते हैं। ये देखिए ना सारी रोड बन रही है, ये सारी। आप पता नहीं सामने जाने देते हैं कि नहीं जाने देते। आज ही जाने दे रहे हैं, रोड ओपन ही है। ये वाली साइड सारी ना बन रही है। अब पता नहीं कब ये रोड बनेगी और कब सारे मामला ठीक होंगे।
काफ़ी ज़्यादा खुश्क हो गया हुआ है, पानी नहीं है। अगर आज रात को बारिश हो गई तो सामने फिर छमाछम पानी शुरू हो जाएगा साथ ही। तो अभी मैं यहाँ से गुज़र रहा हूँ अपनी कचहरी रोड से, और इसका हाल देखें ज़रा, हाल देखें, लोग बस स्टॉप पे बैठे हैं, ये देखें गाड़ियाँ डूबी हुई हैं। यहाँ पता नहीं पानी क्यों नहीं ख़त्म हो रहा, सारी जगह पे पानी ख़त्म हो गया, लेकिन इस जगह पे पानी जो है ना नहीं ख़त्म हो पा रहा। पता नहीं अब कब ख़त्म होगा यहाँ पे पानी, और आगे सीधा चले जाएंगे तो मज़ीद पानी है। हम राइट ही हो जाते हैं यहाँ से, क्योंकि हमने जाना ही राइट है। वो देखें ना, वहाँ पे भी आपको पानी नज़र आएगा, उस साइड पे भी। हम यहाँ से ऐसे ही हो जाते हैं अपनी साइड पे। और स्टेडियम अंदर वो तो एक दरिया का मंजर समझ लें शो करवा रहे हैं ना, अगर आप देख सकें तो। देखें अंदर, आपको मैं अभी दिखाता हूँ। यहाँ अंदर अगर आपको नज़र आ जाए ना तो आप देखें ज़रा अंदर का क्या हाल है स्टेडियम से। पुलिस वाली भाईजान भी बाहर आ गए हैं। अंदर इस टाइम फुल होया हुआ सारा कुछ, देखें ना, टोटली फुल है। ये हाल है। अब यहाँ पे पानी बिल्कुल ठीक है। अब थोड़ा सा आगे जाएंगे तो वहाँ से फिर पानी आ जाएगा। हमारी ये बिल्कुल रेडी हो गई है, और एक साइड देखिए ना, ये वाली साइड पे यहाँ पे पानी है, इस वाली साइड पे। दूसरी साइड बिल्कुल ठीक है। कुछ लोग रॉन्ग वे भी आ रहे हैं। हमें देखिए कितने कितने बड़े स्टोर बने हुए हैं, लेकिन क्या है, आगे पानी खड़ा है। चले, ख़त्म ही हो जाएगा कभी ना कभी ये भी पानी। इस जगह पे आते हैं तो इस जगह पे टोटली एम्प्टी, कोई पानी नहीं, कोई चीज़ नहीं है। गर्मियाँ बहुत ज़्यादा, लेकिन यहाँ पे लोग जो है ना चाय के दीवाने हो गए हुए हैं। पी के चाय इस रेस्टोरेंट की, इस होटल की ना बहुत ज़्यादा पीते हैं लोग। चाय रात को ऐसे फुल हो जाता है सारा क्या सारा। थोड़ी देर बाद हम बच्चों को लेंगे और उसके बाद चलेंगे घर, और फिर घर जाके कुछ ना कुछ खाते पीते हैं। और अभी यहाँ से रास्ते में रुकेंगे, पापा की मेडिसिन है वो लेनी है, वो ले लें मेडिसिन ज़रा यहाँ पे रुक के ना एक जगह पे। अब तो हमें कोई यहाँ पे पार्किंग मिल जाए। ये सामने स्टोर पे बस जाना है, हमने क्विकली जाना है, क्विकली आ जाना है हमने साथ ही। यहाँ पे गाड़ी खड़ी करते हैं, इस जगह पे ये गाड़ी खड़ी करते हैं, और हमने वो सामने वहाँ पे जाना है, उस स्टोर पे जाना है। ये दोस्तों दवाई हमने ले ली है, और हम निकल रहे हैं बाहर ये दवाई लेके क्लिनिक से। और अभी रास्ते में जाएंगे, जाके देखते हैं क्या करना है अब घर जाके। और बच्चों का भी मुझे फ़ोन आ चुका है कि किधर रह गए हैं, जल्दी आएँ। मैं कहा जी बस आ रहे हैं हम आपके पास कुछ ही देर में। रक्शे वाले भाईजान थोड़ा सा पीछे कर लें गाड़ी, और हमारी गाड़ी गुजर जाए। ओहो, चल भाई गाड़ी गुजर गई। एक तो बलून वाले आंटी को नहीं ना सुकून है। चलो ये गुजर गए बस। ओ भाईजान पीछे कर लें अपने रिक्शे को। नहीं भाई पीछे कर रहा कि मुझे ही बस स्टीयरिंग घुमाना पड़े, उसने नहीं पीछे करना। फिर कहते हैं जी दोस्तों, आप देख सकते हैं कि 14 अगस्त की तैयारियां हो रही हैं, वो पीछे गुजर गई हैं। और आगे भी काफ़ी ज़्यादा स्टॉल हैं लगे हुए, वो भी आपको दिखाते हैं हम रास्ते में। और भाईजान पीछे हो जाते, लोगों को कसम से डर ही नहीं लगता। सेंटर में आ जाते हैं एकदम से, तो इन्होंने किस दिन नीचे आ जाना है। हमारी गाड़ी के नहीं, किसी भी गाड़ी के नीचे नहीं डर लगता लोगों को। मुझे इतना पता है, मैंने कैमरा बंद करना, स्टॉल फिर से आ जाने हैं। ये रैंडमली कुछ स्टॉल लगे हुए थे, तो उसकी वजह से मैंने कैमरा ऑन किया है कि चलें आपको दिखाते हैं सबको
स्टॉल लगे हुए हैं, अब कोई स्टॉल आ ही नहीं रहा। मुझे इतना पता है ये नहीं आ गया एक स्टॉल, वो झंडे लगे हुए हैं, आपको दिखाते हैं। शायद आपको भी दूर से फ्लैग नज़र आ रहे होंगे। अब देखिए हम अपनी गाड़ी के लिए कौन सा फ्लैग लेते हैं। ये देखें ना, ये आया है। बच्चों को अभी कोई समझ नहीं है, उनको बस यही है कि हमें बाजा ले दें और हम बाजा बजाते फिर दौड़ते फिर बाजे ले के। इनको मैंने बाजा बिल्कुल नहीं लेके देना, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है ना सर में दर्द शुरू हो जाती है। और लास्ट टाइम भी उसकी खाला ने इससे पूछा कि 14 अगस्त को क्या हुआ था। यहीं 14 अगस्त को हम क्या करते हैं, कहती हैं हम बाजे बजाते हैं। 14 अगस्त को क्या करते हैं, हम बाजे बजाते हैं। ये नहीं पता कि हम आज़ाद हुए थे। बच्चे हैं, बच्चों को नहीं पता। दोस्तों अभी हमने बच्चों को ले लिया साथ, बच्चे दोनों ये है एक ये है, और हम ये घर भी पहुंच गए हैं साथ में। और अब चाबियां ढूंढ रहे हैं हम, घर की चाबियां घर की किधर हम ढूंढते हैं, तो फिर अंदर चलते हैं। किधर है, मिली है चाबी? जी दोस्तों अभी खाना शाना खा लिया और उसके बाद अपने रूम में आए हैं। और इस टाइम जो है ना बाहर बहुत ही बारिश वाला मौसम बन गया हुआ है। अब ये नहीं पता कि बारिश होगी कि नहीं होगी। तो अभी हानिया को भी बहुत ज़्यादा नींद आई हुई है और मुझे भी, और अभी हम रेस्ट करने लगे हैं। और कल मॉर्निंग जल्दी उठना है, क्योंकि कल लास्ट डे है। होप सो, कहता तो मैं रोज़ ही हूँ, लेकिन पता कोई नहीं कब है लास्ट डे। और अभी यहाँ पे आज का ब्लॉग यहाँ पे ख़त्म करते हैं। कल एक ब्रांड न्यू ब्लॉग के साथ आपके साथ होंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।